लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उस वीडियो को। दोस्तों, आज मैं आपको सर्दी, खांसी और गले के दर्द से राहत पाने का कुछ घरेलू उपाय बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने अदरक लिया है। आप अदरक ले सकते हैं या सौंठ भी ले सकते हैं। सूखी हुई अदरक को ही हम सौंठ कहते हैं, तो दोनों में से एक आपको लेना है। वैसे तो मार्केट में सौंठ का पाउडर भी आता है। आप ये पैकेट देख रहे हैं, इसमें लिखा है सौंठ का पाउडर। तो बना बनाया पाउडर भी बाज़ार में आपको किसी भी पंसारी की दुकान में, ग्रॉसरी शॉप में मिल जाएगा। या आप खड़ी सौंठ भी ले सकते हैं, परंतु खड़ी सौंठ को आपको खलबत्ते में कूटना पड़ेगा और उसका पाउडर बनाना होगा। तो आप बना बनाया मार्केट से पाउडर ले लें, और नहीं तो फिर अदरक तो ज़्यादातर सबके घर पर होती है। तो सौंठ का पाउडर ऐसा होता है, ये मैं आपको चम्मच में रख कर दिखा रही हूँ। तो आज तो हम अदरक का यूज़ करेंगे, क्योंकि अदरक तो ज़्यादातर सभी के घर पर मिल जाता है। अजवाइन ज़्यादातर हमारे किचन में होती ही है। अजवाइन लेने से हमारे गले में बहुत ही राहत मिलती है और गले दर्द में बहुत आराम मिलता है। साथ ही मैंने यहाँ पर तुलसी की कुछ पत्तियाँ ली हैं। तुलसी से हमारा जो गले का दर्द होता है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। सर्दी खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। गुड़ लिया है मैंने, 4 बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। 1 चम्मच मैंने हल्दी का पाउडर लिया है। यदि आपको कच्ची हल्दी मिल जाती है तो कच्ची हल्दी का छिलका उतार कर आप उसे ग्रेट कर लें। जैसे कि मैं अदरक को ग्रेट कर रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही आपको कच्ची हल्दी को ग्रेट करना है। परंतु कच्ची हल्दी पूरे समय मार्केट में नहीं मिलती है, इसलिए मैंने सादा हमारे मसालेदान में जो हल्दी पाउडर होता है उसे ही यूज़ कर रही हूँ। 4 मैंने लौंग ली है, अजवाइन ली है। तो अदरक को मैंने इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। अदरक को, जिंजर को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब मैं क्या करूंगी दोस्तों, ये जो मैंने 5 से 6 करीब लौंग ली है, लौंग से भी हमारी जो सर्दी होती बहुत जल्दी ठीक होती है। और खांसी तो खासकर दोस्तों, हमेशा लौंग लेने से खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो लौंग और तुलसी को हमें इस खलबत्ते में बहुत अच्छी तरह से कूटना है, ताकि तुलसी का जो रस है वो बहुत अच्छी तरह से निकल जाए। ये देखिए, बहुत नरम पत्ते होते हैं, तुरंत ही क्रश हो जाते हैं। तो हमारी इतनी तैयारी हो चुकी है दोस्तों। अदरक हमने ग्रेट कर लिया है, तुलसी और लौंग को हमने खूब अच्छी तरह से कूट लिया है। अब एक छोटा सा मैंने फ्राई पैन रख दिया है गैस के ऊपर, और अब इस फ्राई पैन में हम डालेंगे गुड़। 4 चम्मच मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। गुड़ से भी जो हमारा सर्दी जुकाम होता है, खांसी होती है, बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। वैसे भी हमें हमेशा गुड़ का यूज़ करना चाहिए, खासकर ठंड के मौसम में। अगर गुड़ खाते हैं तो हमें सर्दी होती ही नहीं है दोस्तों। शक्कर का यूज़ कम करें, हमेशा गुड़ का यूज़ करें। हो सके तो सर्दी खांसी के समय जब आप चाय पिएं दोस्तों, तो गुड़ की चाय पिएं। गुड़ की चाय बहुत ही फ़ायदा करती है। तो अब मैंने जो गुड़ है उसे मेल्ट करने रख दिया है, और साथ ही जो अदरक मैंने ग्रेट करके रखा था वो भी मैंने डाल दिया। यदि आप अदरक के छोटे छोटे टुकड़े पसंद नहीं करते हैं दोस्तों, वैसे तो ग्रेट करने से वो बिल्कुल क्रश हो गए हैं, तो आप चाहें तो अदरक का रस निकाल कर भी डाल सकते हैं। और नहीं तो जैसे मैंने आपको सौंठ पाउडर दिखाया है दोस्तों, बना बनाया अदरक का पाउडर आता है, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो बस गुड़ में ही आपको सब चीज़ों को ऐड करते जाना है, और इसे हमें 4 से 5 मिनट ही पकाना है। बिल्कुल गैस की फ्लेम स्लो कर दी और धीमी आंच पर सिर्फ 4 मिनट ही आप इसे पकाएं। 1 चम्मच अजवाइन डाला है, 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे तुलसी और लौंग, जिसे हमने क्रश कर लिया है, और इसे भी अब हम इसके साथ ही पका लेंगे। बस हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इतना कि सभी चीज़ें मिक्स हों और एक उबाल आ जाए। गुड़ के चाशनी में सब चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं, और सभी चीज़ों का बहुत अच्छा फ्लेवर आ गया है, और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इस दवाई को बनाने से। ये घरेलू उपाय है दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तुरंत ही मैंने गैस बंद कर दिया है। ऐसे ही पतला होना चाहिए, रखे रखे ये थोड़ा सा थिक भी हो जाता है। आप इसे डब्बे में भरकर पूरे 1 सप्ताह तक स्टोर कर सकते हैं। इसमें ख़राब होने का कोई भी डर नहीं है, क्योंकि हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का प्रयोग नहीं किया है। और बिना फ्रीज़ के भी आप रख सकते हैं, और इसे ज़्यादा रखना चाहते हैं तो फिर आप इसे फ्रीज़ में भी स्टोर कर सकते हैं। रोज़ सुबह शाम आप 1-1 चम्मच लें, बच्चों को आधी चम्मच दें। कोशिश करें कि इसके बाद आप पानी ना पिएं, और यदि पानी पिएं तो जुकाम में, खांसी में आप हल्का सा गुनगुना पानी पिएं। तो इससे क्या होगा दोस्तों, आपके सर्दी, खांसी और गले का दर्द तुरंत ही गायब हो जाएगा।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल टिप्स थिएटर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा।